श्लोक बोला जाता है कई मंदिरों में आरती के बाद, पापो हम पाप कर्मा हम पापात्मा पाप संभव त्राहि माम पुंडरीकाक्ष सर्व पाप हरो हरि। इस श्लोक का अर्थ क्या है? पापो हम, मैं पापी हूं, पाप कर्मा हम, मेरे सारे कर्म पाप के हैं, पापात्मा, मेरी आत्मा भी पापी हो चुकी है, और पाप संभव, नाथ आप अभी आपकी आरती करने के बाद निश्चित अभी भी मैं कहीं पाप करने ही जाने वाला हूं। त्राहि माम पुंडरीकाक्ष, हे पुंडरीका, पुंडरीक कहते हैं कमल को।